क्या भाला चलाना भी एक कला होती है आचार्य? मात्र भाला फेंकना ही नहीं, संपूर्ण शस्त्र विद्या भी एक कला है। युद्ध नीति, कारीगरी और युद्ध गौरव, भूख। सर्वश्रेष्ठ योद्धा वो है जो अपनी इस भूख को मिटने न दे, अपनी भूलों से सीखकर अपनी कारीगरी को तराशता रहे, ऐसी साधना करे कि कला उसकी दासी बन जाए।